ऐसे कर। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल वे टू लाइफ विद सोना। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। एंड गाइस, अभी हो रहा है रात का टाइम और कितनी बज रहे हैं मोना? टाइम तो एग्जैक्ट मुझे भी नहीं पता कि क्या हो रहा है, बट 8-9 बज रहे होंगे। 9 क्योंकि हम लोग, मैं ऑफिस से आई, मोना भी आई, उसके बाद में हम दोनों ने मिलकर काम किया, खाना वाना बनाया, सारा काम करा, फिर खाना खाया। तो फिर मैंने सोचा कि यार बहुत दिन हो गए हैं कि ऑयल मसाज नहीं करवाई है चंपी, तो आज हम करवाएंगे ऑयल मसाज। और आपको पता है, जब हम खुद से मतलब ऑयल करते ना अपने बालों में तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, मतलब हाँ लगाते हैं और जब कोई और हमारी चंपी करता सॉरी कोई और हमारी चंपी करता है तो कितना मजा आता है ना। तो आज हम आपको ओरिजिनल साउंड वाली ऑयल मसाज बताएंगे कि यार कैसा फील होता है। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। और पता है, बचपन में तो हम लोग क्या करते थे ना, दादी को बोलते थे, क्योंकि मेरी दादी के हाथ जो क्या है ना, वो काम बहुत करते थे ना पहले के लोग, तो उनके हाथ बेचारे के खुरदुरे हो रहे हैं, तो वो ना ऑयल ऐसे लेके ऐसे ऐसे करते थे ना, तो हमें बहुत अच्छा लगता था। ऐसा मन करता था कि बस उनसे मसाज करवाते ही जाओ, बंद ही मत हो, बस करते जाओ करते जाओ। बेचारी दादी भी थक जाती, बट फिर भी मेरी दादी बहुत बहुत टाइम तक हमारी मसाज करती। तो मैंने सोचा यार आज बहुत दिन हो गए तो मोना से क्यों ना ऑयल मसाज करवाए। तो हेड मसाज बोलते हैं ना मोना, ऑयल मसाज भी बोल सकते हैं, हेड मसाज भी बोलते हैं। तो चलिए ज्यादा देर नहीं करते, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए आप भी हमारे साथ बने रहिए और वीडियो को एंड तक देखिए। एंड हाँ, जो भी मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज चैनल को बिना सब्सक्राइब करे बिल्कुल भी ना जाए, क्योंकि बहुत मेहनत करनी पड़ती है। सब लोग मुझे बोलते हैं यार इतने ज़्यादा सब्सक्राइबर इतने कम व्यूज़, क्या पता यार आप लोग क्यों नाराज़ हो मुझसे। तो चलिए नाराज़गी दूर करिए और मेरी वीडियो को एंड तक देखिए। तो चलिए मोना, कहाँ से प्रोसेस शुरू करेंगे? सबसे पहले इनके बालों को खोलते हैं। तो गाइस मेरे बाल सिल्की है। कहाँ सिल्की है, काफी दिन हो गए, बहुत गंदे हो रहे हैं बाल। तो हेयर वॉश करूंगी मैं कल सुबह। और हाँ गाइस, एक बात मैं बताना भूल गई, जब भी आप हेयर वॉश करें ना तब मसाज करवाएं, मतलब ऑयल मसाज करवाएं। उससे क्या होगा ना कि अगर आप तेल डलवा लोगे बहुत सारा और घर से बाहर निकल जाओगे तब चंपू लगोगे, और जितना भी धूल मिट्टी है जो भी है वो सब आपके बालों में लग जाएगा, और जिसकी वजह से ना आपके बाल और ज्यादा टूट सकते हैं। तो कभी भी ऑयलिंग करके आप बाहर ना जाए। जब भी आपको हेयर वॉश करना हो ना, उसके एक दिन पहले आप ऑयलिंग करें, या फिर 4 घंटे पहले आप ऑयलिंग करें। तो सुबह तो ये पॉसिबल नहीं है, इसलिए मैं रात को ऑयलिंग करवा रही हूँ। तो सबसे पहले मोना मेरे बालों को कॉम करेगी अच्छे से, क्योंकि एक एक बाल सुलझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद ही आप ऑयल डलवाएं, ताकि आपके बालों में ऑयल अच्छे से एक एक जगह पर लग जाए। और गाइस आपको पता है, आजकल की लड़कियां हम ऑयल नहीं लगाती, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, ऑयल लगाना चाहिए। उससे क्या होता है ना, लेके उससे क्या होता है ना कि आपके बाल बहुत मजबूत होंगे, कम टूटेंगे, एंड वाइट बाल की प्रॉब्लम भी आपकी दूर होगी। तो आज तो हम ना सिर्फ ओनली कोकोनट ऑयल लगा रहे हैं, बट नेक्स्ट वीडियो में जब हम आपके साथ में एक और वीडियो शेयर करेंगे ना, तब हम आपको बहुत सारे नुस्खे बताएंगे। मुझे ना एक कमेंट आया था कि दीदी आप प्लीज़ बताओ ना, आप कौन सा ऑयल लगाते हो, कौन सा शैम्पू लगाते हो, आपके बाल बहुत अच्छे हैं। तो उसमें कहा बाल तो मेरे बहुत अच्छे हैं, काफ़ी लंबे काफ़ी घने हैं। तो बस यही सीक्रेट है, छोटे छोटे यार, वो भी आप लोगों के साथ में शेयर करेंगे। एंड आप मोना को देख सकते हो, मोना कैसे मेरे बालों में एकदम कंघी कर रही है प्यार से, बिल्कुल। क्यों मोना? अभी डांट पड़ जाएगी, उससे अच्छा तो थोड़ा सा प्यार दिखा दिया जाए। नहीं यार, बहुत मजा आ रहा है, मैं तो बहुत एक्साइटेड। मैं तो कब से सोच रही थी कि ये वाली वीडियो बनाऊं, एकदम ऑयल वॉयल डलवाऊं, बहुत मजा आएगा। मोना वो धीरे धीरे हाथों से मुझे बढ़िया कंघा कर रही है। और मोना के जो बाल है ना गाइस, वो वीडियो तो शायद मैंने अभी शेयर भी नहीं किए, मैं आपको शेयर करूंगी। आप देखोगे ना तो आप बोलोगे ये क्या है। मोना के ना इतने बाल टूटे थे, इतने ज्यादा। और ये क्या करती है ना, इस पगली के बाल बहुत बड़े। मोना तेरे बाल बताना बेटा कितने बड़े हैं? इनके जैसे ही गाइस, ये हमारे बाल ना बहुत लंबे लंबे हैं गाइस। तो हम लोग ना बहुत केयर करते हैं बालों की, और नई नई चीज़ें करते रहते हैं अपने बालों के लिए, तो सारी हम आपके साथ में शेयर करेंगे। तो चलिए अभी मज़ा लेते हैं एकदम मसाज का। तो फटाफट से मोना मेरे बाल उठ दो और फटाफट से मसाज कर दो। ज़्यादा तो नहीं उलझ रहे ना? मुझे तो करना ही नहीं ना वो। चलो स्टार्ट करते हैं। 1 मिनट में फ्रंट की मांग निकाल लेती हूँ, फिर उसी में मुझे चोटी भी बनानी पड़ेगी। और गाइस, हमने कॉम इसलिए किया है क्योंकि मसाज करने के बाद में कभी भी हमें कॉम नहीं करना चाहिए, उन्हें ऐसे ही बालों को बांधना चाहिए। तो चलिए, ये लिया मोना मैडम ने ऑयल। हमें रूट्स में अच्छे से ऑयल लगाना है, नीचे तो थोड़ा बहुत भी चलेगा, बट रूट्स में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा ना, तो बहुत अच्छा रहता है वो ऑयल। तो हमें यहाँ से स्टार्ट करेंगे
और गाइस वीडियो अगर अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक करना ना भूलें और साइड में बेल आइकन को प्रेस करना भी ना भूलें कि जब भी कोई हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको जल्दी से नोटिफिकेशन मिल जाए और आप हमारे वीडियो को एंजॉय कीजिए। तो गाइस मैडम का भी चैनल है। कौन सा चैनल है मैडम, थोड़ा बताना। थोड़ा नीचे आइए, आप पूरे नहीं दिख रहे हो। मेरा भी चैनल है गाइस, उस पे भी जाइए, अपना प्यार और सपोर्ट मुझे भी दीजिए थोड़ा। मेरे चैनल का नाम है माही की दुनिया। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मेंशन कर देंगे दीदी, तो आप मेरे चैनल पर भी जाइए और बहुत सारी अच्छी अच्छी वीडियोस है, वो भी इंजॉय करिए। तो अभी मैं इंजॉय करती हूँ मसाज को। अभी बोलते नहीं है, थोड़ा सा इंजॉय करते हैं। और गाइस हमें ऑयल से नहाना नहीं है, हमें सिर्फ मसाज करना और अपने रूट्स में अच्छे से ऑयल लगाना है। तो ज्यादा ऑयल भी नहीं लगाना, ऐसा नहीं कि हम अच्छे से मतलब पूरे ऑयल में नहा लेंगे तो हमारे बाल एक ही दिन में सिल्की हो जाएंगे और बाल टूटना झड़ना बंद हो जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होता है। ऑयल का भी एक वो रहता है कि हाँ बस इतनी मात्रा में ही हमें ऑयल लगाना है, तो हम ज्यादा नहीं लगाएंगे, बहुत चंपू सा हो जाता है। और मुझे तो ऐसा लगता है ना कि फेस पे भी ऑयल ही हो गया है, ज्यादा ऑयल लगाते हैं हम, तो इसलिए ज्यादा ऑयल नहीं लगाना, बस मसाज अच्छे से करना और अच्छे से अप्लाई करना है ऑयल को। और कहाँ लगाना है ये भी बताओ ना सबको। ये जैसे मैं अभी पीछे चंपी कर रही हूँ, मेरे हाथ में हल्का हल्का सा ऑयल है, मैं और ऑयल लेंगी, उसके बाद अच्छे से लगाऊंगी रूट्स में। और नीचे के बालों में कभी भी ऑयल नहीं लगाना चाहिए, नीचे के बालों में नहीं लगाते। जो हमारे स्कैल्प पे यहाँ पर जो है मेन हमारी जड़ें यहाँ से होती है, तो यहाँ पर ही ऑयलिंग करनी चाहिए। और यहाँ हमने ऑयल को गर्म नहीं किया है, आप ऑयल को गर्म करके भी लगाएंगे तो भी अच्छा रहेगा। नेक्स्ट टाइम आपको एक नई रेमेडी शेयर करेंगे जो हमारी होम रेमेडी होगी, और हम स्पेशली क्या यूज़ करते हैं अपने बालों के लिए। और हमने एक होममेड ऑयल भी बना रखा है, अगर वो भी आप देखना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करिए। और आपको बताएंगे कि हमने होममेड ऑयल कैसे बनाया है, वो भी हम लगाते हैं, लेकिन वो नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। हम ना बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। थोड़ा सा पीछे आ जाओ, अब ठीक है। ऐसे करके तो अपना ऑयल हल्का सा गर्म हो जाता है और अब हम अच्छे से लगाएंगे इसको। बहुत अच्छा लग रहा है। सुकून, आहा बहुत मजा आ रहा है। मस्त मोना अपने अपने हाथों से ऐसे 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 कर रही है अंदर, ऐसा मन कर रहा है बस कराए जाऊं कराए जाऊं कराए जाऊं। तो गाइस हल्के हल्के हाथों से करना है, मतलब ऐसा नहीं कहो ऐसे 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 करोगे ना तो आपके बाल पूरे उलझ जाएंगे और टूट जाएंगे, फिर सुलझाओगे ना तो बहुत बाल टूटेंगे। तो हल्के हल्के हाथों से और धीरे धीरे करना है मसाज। नहीं ले लेना ऑयल, है ना? हाँ मत लेना, फिर चंपू दिखोगे और मतलब वो बहुत ऑयल जाएगा। आपको पता है ज़्यादा ऑयल करने से क्या होता है कि जब शैम्पू करते हैं ना तो ऑयल पूरा निकलता ही नहीं है, और वो ऑयल फिर भी रह जाता है बालों में, और फिर जो धूल मिट्टी होती है ना वो ज़्यादा चिपकती है, उससे बाल डैमेज होते हैं। इसलिए ज़्यादा ऑयल करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो हमारी चंपी ऑलमोस्ट हो चुकी है, मैडम ने अच्छे से कर दी है, और अब हम अपने बालों को अच्छे से टाई करेंगे। तो या तो आप जूड़ा बना सकते हो, या फिर आप पोनी बना सकते हो, या फिर आप चोटी को गूंथ सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगता है वो आप कर सकते हो। तो हम यहाँ पर जूड़ा ना बनाते हुए चोटी को बनाएंगे, मतलब गूंथ के बनाएंगे, वो ज़्यादा अच्छी रहती है, क्योंकि मैं रात को अच्छे से कंफर्ट होकर सो पाती हूँ। तो बस मुझे वही पसंद है, इसलिए मैं मोना से चोटी बनवाऊंगी। और मुझे चोटी बनाना आती नहीं है। देखते हैं कैसी बनाती है मैडम। हाँ मेरे घने घने बाल। चलो जल्दी से चोटी बना दो, और टेढ़ी मत बनाना। गैस ऐसा होता है ना कि कोई टेढ़ी चोटी बना देता तो हमारा ऐसे ऐसे जाता है। मुझे तो चोटी बनाना आती भी नहीं है, तो मेरे से टेढ़ी बनेगी, आप देखते कैसी बनती है। चलो जल्दी से गाइस अब चोटी बनाते हैं इनकी।
देखते हैं कैसी बनती है। और चिल्ला चोट में करना ये वो गैंग का साउंड। ये ऐसे तो कर ले थोड़े, तो वो तो ढीले हो गए ना। हाँ ऐसे। हाँ ने बनाना ढंग से चोटी। गाइस इसको चोटी बनाने भी नहीं आती है। बनाना यार, मेरे हाथ ऑयल में कर दिए पूरे। अरे गाइस मैं तो जूड़ा बना देती हूँ। हाँ चल जूड़ा बनाते। वो जूड़ा भी नहीं बनेगा मेरे से। अरे दूसरों के डर लगता है यार। हाँ बना दे, मेरे हाथ ऑयल में हो जाएंगे ना। मैं सोऊंगी कैसे इसमें? गाइस ये क्या हो रहा है? गाइस इंटरनेट क्यों बनाई? देखिए तब ये जूड़ा बना ऐसे कौन करता है? तो गाइस जूड़ा आप इनके हाथ से आपने खुद के मतलब खुद के हाथ से खुद ही बनाते ना तो बहुत अच्छे से बनता है यार। मुझे नहीं बनाना आता किसी के जूड़ा वूड़ा। हेयर मसाज वगैरह मैं कर देती हूँ अच्छे से। ये कहाँ जा रहा है ये? हाँ तो आप बना लो ना अच्छे से। भूत दे यार प्लीज। अरे यार क्या है ये? मैं मेरे हाथों से बना लूंगी। एंड यहीं पर हम वीडियो का एंड करते हैं। तो आज एंड हमारी मोना करेगी, तो मोना जी फटाफट से एंड कर दो वीडियो का। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आज की वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। और प्लीज अगर चैनल पर न्यू है फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। साइड में बेल आइकन होगी उसको भी प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। और अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिए, अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रखिए, सॉरी मस्त रहिए। एंड आप लोगों से मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी वीडियो के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।